दोस्तों अगर आप सभी के पास सिग्नल ऐप में नोटिफिकेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, अगर आपको कोई मैसेज सेंड कर रहा है, फोटोज़ वीडियोस सेंड कर रहा है या फिर कॉल कर रहा है, आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन साउंड जो नहीं आ रहा है, तो कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, तो उसके लिए पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए बिना समय गवाए जानते हैं। तो सबसे पहले हम अपने डिवाइस में टॉप टूल बार में चेक करेंगे, यहाँ पर हमारा जो स्पीकर रहता है ये कहीं म्यूट तो नहीं। तो अगर आपके पास ये म्यूट आ रहा है तो आपने यहाँ से इसे ऑन है जो कर लेना है, और अगर आपके पास पहले से ये ऑन था तो इस कंडीशन में हम अपनी डिवाइस की सेटिंग्स में जाएंगे और यहाँ पर आपने ऐप्स के सेक्शन में क्लिक करना है और यहाँ पर अभी हम सिग्नल ऐप को फाइंड करेंगे। यहाँ पर हमें सिग्नल ऐप मिल चुका है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप सभी को नोटिफिकेशंस का एक है जो ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपल इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप सभी ने चेक करना है, आपके पास यहाँ पर ऑफ तो नहीं आ रहा तो आपने इसे ऑन कर देना है, और अगर ऑन पहले से ही था तो आपने क्या करना है, नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आप सभी को नीचे इन ऐप नोटिफिकेशन सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद आगे ज़रूरी नोटिफिकेशन से रिलेटेड सेटिंग्स आ जाती हैं। तो सबसे पहले आपने चेक करना है, यहाँ पर ये फर्स्ट वाला ऑप्शन ऑफ तो नहीं, तो अगर ऑफ है तो आपने इसे ऑन है जो कर देना है। और उसके बाद हमने नीचे चेक करना है कॉल्स के सेक्शन में नोटिफिकेशंस के ऑप्शन को, ये ऑफ तो नहीं, अगर ऑफ है ये भी तो आपने इसे ऑन कर देना है। दोस्तों आप सभी ने भी ये नोटिफिकेशंस की सेटिंग्स को चेक कर लेना है और अपने डिवाइस में इन सेटिंग्स को इनेबल कर लेना है, जिसके बाद आप सभी की ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों वीडियो हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को लाइक करें और इसी के साथ आगे की आने वाली वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिए।